See what I mean? See? All he cared about is the lens. हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल. सो टुडे इज अ वेंसडे और जैसे कि मैंने आपको लास्ट लोगों में बताया था टुडे आई विल बी गोइंग टू गेट माय न्यू लेंस. बट एन बिफोर दैट आज मेरे कॉलेज में एक आउटडोर लेक्चर है. दैट मींस दैट वी विल बी गोइंग आउटडोर टू शूट. सो मैंने सोचा कि आई विल टेक यू देयर ऑल्सो बिकॉज एज यू ऑल नो आउटडोर शूट्स आर अ लॉट ऑफ फन. काफ़ी मज़ा आता है स्पेशली व्हेन यू गो आउट विद योर क्लासमेट्स एंड योर टीचर्स. यू क्लिक फोटोज, यू गेट रिव्यूज फॉर देम, यू गेट टिप्स फॉर इम्प्रूविंग देम एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो प्लीज़ डोंट माइंड माई वॉइस क्योंकि मेरी सर्दी अब तक पूरी तरह से गई नहीं है. सो थोड़ा सा आवाज़ दबा दबा हुआ आता है कभी. नाउ आई हैव टू रश टू द मेट्रो स्टेशन बिकॉज द फर्स्ट थिंग आई हैव टू डू टुडे इज रिन्यू माई 7-day मेट्रो कार्ड. Always love coming first to class. Since I have time today, this is what our classroom looks like. In our batch, we just have 6 people, so काफी compact है और काफी ज़्यादा मज़ा आता है. Because when you have less people, you can interact more with the teacher and you can get more feedbacks from your friends. So काफी easy हो जाती है learning process. Also, we had a guest lecture yesterday, which was very informative. Alright, so fun starts now. We are going to a beach today for an outdoor shoot. All of our classmates. So the place that we are going to right now, it's called Rockaway Beach. It's in Queens. जाते वक्त हम लोग ferry लेंगे और फिर आते वक्त mostly subway से आएंगे. And we'll be shooting for 8 hours straight. So it's going to be a lot of fun. और उसके बाद we'll come back here and then we'll go to buy my new lens. जहाँ पे मैं पहले भी गया हूँ जहाँ से मैंने पहले टाइम लैप्सेस लिए हैं. एंड दिस एंटायर पार्ट इज B&H विच इज द प्लेस वेयर मी एंड माई फ्रेंड्स लिव. That what you just saw is the Coney Island. यहाँ पे एक amusement park है और काफ़ी beaches भी है. We are planning to come here in some weekends before winter क्योंकि winter में पूरा amusement park बंद हो जाता है. No one comes here. So we'll try कि अगर इस weekend पे हम लोग को time मिला तो we'll come here to just explore. So we've reached Rockaway Port now. Now we'll get down and we'll walk to the beach. So we have finally reached the beach now. I'm going for broke, yeah, I'm all in. It's all on the table, let's sink or swim. I'm ready to lay it on the line, yeah. But it's like every move I get shut down. I'm down for the count, falling to the ground. Now you gotta tell me just what you want, just what you want, just what you want. Don't let me walk on broken water. Don't make me push it any further. Why do you wanna make it wrong? I'm trying to hold on. Then with our assignment, हम लोग 100 सीट पे थे. वहाँ से 67 स्ट्रीट तक चल के आए. ऑलमोस्ट 27 टू 30 स्ट्रीट चले हम लोग. सो सब लोग यहाँ पे मिलेंगे और फिर यहाँ से सबवे में घर पे जाएंगे. आज तक फेरी से आए थे तो सोचा कोई अलग रास्ता ट्राई करें इसलिए. सो यहाँ से सबवे में जाएंगे कॉलेज और फिर वहाँ से जाएंगे लंच लेने के लिए. We are in the train now, heading to college. Okay, so our teacher was kind enough to let us go directly to B&H क्योंकि आज कुछ काम नहीं था कॉलेज में वापस जाके. बट देन यूजली वैन वी टेक इक्विपमेंट फ्रॉम आर कॉलेज फॉर शूट्स तो फिर वो वापस देने के लिए जाना पड़ता है. बट देन आज फर्स्ट आउटडोर लेक्चर था और वैसा कुछ था नहीं. सो वी आर डायरेक्टली हेडिंग टू B&H नाउ टू गेट द न्यू लंच. बट परिश इज ऑल्सो कमिंग विथ मी क्योंकि उसको एक हार्ड ड्राइव लेना है. सो वी विल क्विकली वॉक टू B&H.
So agar aapko B&H ke bare mein thoda bahut to it is America's largest photography store and it's very popular all over the world. So about B&H, unke paas sirf photography equipment nahi hota, they also have video equipment and a lot of other things. Also wo log used saman bhi rakhte hain, it is graded by them. In case you want to buy used equipment from B&H, then uski baad grade hoga and anything above grade 8 is great to buy for a lesser price. मुझे आने से पहले काफ़ी लोग बोल रहे थे कि आशीष भाई न्यूयॉर्क में जाके एक बार B&H में जाना, सो हियर आए हैं. So the lens that I'm going to pick up today is a Canon 16-35 f4 or a Canon 17-40 f4. देखते हैं जो भी बजट में बैठा है, थोड़ा बहुत वो जाके चेक करके लूँगा. बट बिफोर दैट वी आर सर्चिंग फॉर परिश्स हार्ड ड्राइव, सो वील गो एंड चेक इज हार्ड ड्राइव. सो क्या लिया, कौन सा? WD. सो परीश ने लिया है WD का माय पासपोर्ट. नाउ वी आर हेडिंग टू गेट माय लेंस. वेल सर, लेंस दैट आई एम लुकिंग फॉर कॉस्ट अराउंड $1000. सो मैं पहले चेक करूँगा कि अगर यूज़ में कुछ है क्या, बिकॉज यहाँ पे यूज़ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है. इफ आई गेट अ यूज लेंस आई विल बाय दैट, अदरवाइज आई विल बाय अ न्यू वन. ऑल्सो वी हैव बीन टोल्ड कि वी गेट स्टूडेंट डिस्काउंट्स ऑल्सो, सो वी विल चेक फॉर दैट एज वेल. सी व्हाट आई मीन, सी You can do whatever you like. You're the director, producer. So it has the hood. The lens seems like it's in brand new condition because everything is still wrapped pretty much. So, yeah. So there you go. And it's as pretty as she can be. So you try her out. Here at B&H, they have a very interesting system of sending the lenses from here to the billing department. So what they'll do is they'll put it in a tray and then it go there. और फिर पूरा ट्रे से होते हुए it'll go to the billing department. I'll show you in a while. It's very interesting. I'm a star. Remember that. Don't you forget that. I'm a star. All right. So it's going down. You see that B&H is the heaven for photographers. Check out. So much more while you're giving less. I'm shaking my head while I'm counting down. I'm counting down, yeah. But I remember a time when our hearts burned. We held back the night and we owned the world. Can we find a way back? Find a way back? Can we find a way back? And don't let me walk on broken water. And don't make me push it any further. सो वो जो ऊपर कैमरा नीचे आया वो ये दिख रहा है, ये यहाँ से होते हुए जाता है कैशियर के पास. सो लेट मी जस्ट सी अगर मैं आपको दिखा पाऊँ कि वो कैसे जा रहा है. थैंक यू सो. वो ऊपर से यहाँ पे आता है एंड देन यू गेट इट एट योर आफ्टर यू हैव डन योर पेमेंट. थैंक यू. So the overall B&H experience was really good and very easy also and a little interesting. वहाँ पर जो staff है, they are very helpful. अगर आपको किसी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए हो या फिर कोई चीज़ टेस्ट करके देखनी हो तो they help you out. आज काफ़ी घूमना हो गया और काफ़ी थक भी गए, so we are heading home now. घर जाके मिलता हूँ. फाइनली बैक होम. आज के दिन में काफ़ी सारे ट्रांसपोर्ट ऑप्शन ट्राई कर लिए. सुबह फेरी हो गई, उसके बाद ए ट्रेन हो गया, उसके बाद क्यू ट्रेन, आर ट्रेन, अलग अलग टाइप के ट्रेन ट्राई करके हो गए और अभी घर पर आया हूँ. काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ. बट देन आई वॉन्टेड टू शो यू द लेंस. So here it is, my Canon 16-35 f4 IS lens. पहले मैं सोच रहा था Canon का 17-40 f4 lens लो बिकॉज वो इसके आधे प्राइस में मिलता है. बट देन उसमें इमेज स्टेबिलाइजेशन नहीं है. मैंने सोचा कि मेरे बॉडी में भी सेंसर स्टेबिलाइजेशन नहीं है, सो आई थिंक आई शुड गेट अ लेंस विच हैज इमेज स्टेबिलाइजेशन ताकि वीडियो थोड़ा स्मूथ बने. ऑल्सो मेरे फोटोग्राफी के लिए आई विल यूज बोथ ऑफ दिस कैमराज नाउ बिकॉज आई रियली लव शूटिंग एट वाइड फोकल लेंस एंड फॉर पोर्ट्रेट्स आई हैव अ 35mm 1.4 ऑन माई निकॉन एंड आई हैव अ 50mm 1.4 ऑन माई कैनन. सो काफी मजा आने वाला है अभी से शूट करने के लिए. ऑल्सो मैं ट्राई करूंगा कि नेक्स्ट टाइम से मैं ये वाले लेंस को अपने 6D Mark II पे डाल के उस पर एक अच्छा खासा रोड का माइक लगा के व्लॉगिंग चालू करूँ. सो मोस्ट प्रोबेबली अगला व्लॉग जो आएगा वो शायद कैनन 6D से होगा. दैट मींस आई विल बी अपग्रेडिंग माय क्वालिटी जैसा कि आप काफी टाइम से कह रहे हो. सो बिफोर एंडिंग दिस व्लॉग लेट्स डू अ क्विक अनबॉक्सिंग ऑफ दिस लेंस. आई नो मैंने लास्ट टाइम बोला था कि लेंस का क्या अनबॉक्सिंग करना है, बट मैंने ये भी कहा था कि अगर एक्सपेंसिव लेंस है तो जरूर कर सकते. सो अगर $1000 का लेंस है तो अनबॉक्सिंग जरूर बनता है. लेंस कवर
although it is a used lens, but then it has a 9 plus marking. That means that it is as good as new. Aur jo jo components naye box mein aate hai wo sab intact hai. And in fact this also has all of the wrappings intact. So I guess usse to aap samajh hi sakte ho ki lens kitna naye condition mein. This is the lens hood. And finally the lens. So here is it. You know, मेरे घर पे साइली ने मुझे कुछ साल पहले बर्थडे पे एक मग गिफ्ट किया था, जो बिल्कुल ऐसे ही दिखता था, कैनन 1635 का मग था. और उस टाइम पे मैंने उसे कहा था कि यार एक दिन आगे जाके मैं ऐसा वाला लेंस लूंगा. एंड आई एम रियली हैप्पी कि आज जाके आई ओन दिस लेंस एंड आई एम गोइंग टू पुट इट टू अ वेरी गुड यूज. सो दैट्स इट फॉर द अनबॉक्सिंग. अभी मस्त वाला खाना खाएंगे एंड देन आई गो टू माई होम एंड कंप्लीट माई असाइनमेंट्स, क्योंकि यार काफी सारे असाइनमेंट्स दिए और काफी ज्यादा बिजी रखा है हम सबको. सो इट्स डिनर टाइम और हम लोग खा रहे हैं डिलीशियस मिसल पाव मेड बाय दोईता. सो आई डोंट नो कितने महीनों बाद मिसल पाव खाने का मौका मिल रहा है, बट देन काफ़ी अच्छा बना ये. सो आज का वीडियो बस इतना ही. आई होप यू गाइस एंजॉयड द वीडियो. इफ़ यू डिड डू गिव इट अ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल. और अगर सब्सक्राइब कर ही रहे हो तो बेल आइकन दबा के जाना ताकि नोटिफिकेशन टाइम पे आती रहे. सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में. तब तक के लिए स्टे सेफ, हैव फन एंड पीस आउट. व्हाट्स अप परिश, थक गया? बहुत काफ़ी चलना पड़ा. जय राम जी. I don't know what to do. I'm tired.